फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जिंगल बेल्स। सर्दी के मौसम की शुरुआत होती ही छोटे बच्चों में सर्दी खांसी की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है और पूरी सर्दियां ये बनी रहती है। ऐसे में हर रोज उनको एलोपैथिक दवाइयां देना उनकी सेहत पर बुरा असर डाल सकता है और इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट होते हैं। खास करके अगर आपका बच्चा 5 साल से छोटी उम्र का है तो बार बार कफ एंड कोल्ड की दवा देने से या सिरप देने से उसको इसके कई सारे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। ऐसी बहुत सी होममेड इफेक्टिव रेमेडीज हैं जिसको आप रेगुलरली इस्तेमाल करके अपने बच्चों का कफ कोल्ड चुटकियों में दूर कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, छोटे बच्चे दूध पीना नहीं छोड़ते हैं और दूध उनको ज़रूर चाहिए। उन्हें इससे कोई मतलब नहीं कि उन्हें सर्दी खांसी या ज़ुकाम है। दूध के बिना तो उनको नींद भी नहीं आती। तो आज हम बच्चों के लिए दूध बना रहे हैं और दूध के साथ ही आप उनको एक ऐसी दवा दे सकते हैं जिससे उनका कफ और कोल्ड चुटकियों में ही दूर हो जाएगा और आप इसे पूरी सर्दी बच्चे को रेगुलर दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके लिए दूध ले लेंगे। दूध को अच्छे तरीके से बॉईल कर लीजिए। अब हम इसमें सिर्फ एक इंग्रेडिएंट डालेंगे और वो मैं आपको दिखा देती हूँ। अब हम इसमें ये हल्दी डाल रहे हैं। ये कच्ची हल्दी है जो कि आपको सब्जी मार्केट में आराम से विंटर्स में मिल जाती है और ये कफ एंड कोल्ड के लिए बहुत ही अच्छी रेमेडी है। ये अदरक जैसी दिखाई देती है और आप इसको अपने डेली खाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सर्दी खांसी से बचाने के लिए ये सबसे बेस्ट रेमेडी है जो कि विंटर्स में बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। आप इसे रेगुलरली बच्चों को देंगे तो बच्चों को कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम पूरी सर्दियों में नहीं होगी। तो अब हम इस हल्दी के ऊपर के छिलके को उतार देंगे और इसको कद्दूकस करके हम आधा चम्मच हल्दी बच्चे के दूध में डालेंगे। मैं आधा चम्मच इस तरह से कद्दूकस करके ये हल्दी इसमें डाल रही हूँ। अब हम इसको अच्छे तरीके से बॉईल कर लेंगे। इसमें एक बॉईल आ जाने के बाद 2 से 3 मिनट इसको आप लो फ्लेम पर बॉईल करिए और जब हल्दी अपना रंग अच्छे तरीके से छोड़ दे तो आप गैस को ऑफ कर दीजिए और इस दूध को छान लीजिए। अगर आपको लगता है कि बच्चे को हल्दी का कलर पसंद नहीं आएगा तो आप इसमें उसका फेवरेट कोई चॉकलेट पाउडर डाल सकते हैं। जो भी फ्लेवर आप बच्चे को पिलाते हैं वो इसमें आप डाल करके बच्चे को दे सकते हैं। इससे बच्चे को हल्दी का टेस्ट भी नहीं आएगा और वो ये दूध बिल्कुल आराम से पी लेगा। साथ ही आप इसमें बच्चे के टेस्ट के हिसाब से चीनी डाल दीजिए। ये दूध आप बच्चे को दिन में 2 बार दीजिए। खास करके रात को सोने से पहले इसे दीजिए और बच्चे को गर्म रखिए। 1 से 2 दिनों के अंदर ही बच्चे की खांसी जुकाम और बलगम में आपको बहुत ही फ़र्क महसूस होगा और 2-3 दिन में उसकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और साथ ही इससे कफ और ज़ुकाम की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो जाती है। आप पूरी सर्दी से रेगुलर बच्चों को दीजिए। बच्चे को सर्दी खांसी और ज़ुकाम की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है और खुद अपनी 5 साल की बेटी को मैं ये देती हूँ जब भी उसे सर्दी खांसी होती है। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए ताकि और भी लोग इससे फ़ायदा ले सकें। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको आज की मेरी वीडियो ये ज़रूर अच्छी लगी होगी और आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मैं फिर से आपसे न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।